दिल्ली शहर के अंदर आपके लिए बहुत प्यार से बना रहे हैं हम इतनी बड़ी सोसाइटी, जिसके अंदर आपको 3 BHK की प्रॉपर्टी मिलने वाली है। मेट्रो से डिस्टेंस रहने वाला है सिर्फ 600 से 700 मीटर का। फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है, रजिस्ट्री के साथ सिर्फ 2 से 3 लाख रुपए की डाउन पेमेंट है। और अभी अगर आप अंडर कंस्ट्रक्शन में बुकिंग कराते हो तो ये आपको प्रॉपर्टी मिल जाएगी बहुत ही कम रेटों में। आफ्टर कंस्ट्रक्शन इसके प्राइस बढ़ने वाले हैं, क्योंकि बढ़ने वाली है इस प्रॉपर्टी की डिमांड। मेट्रो के इतने नियर आपको जल्दी प्रॉपर्टी नहीं मिलने वाली। उत्तम नगर के अंदर सिर्फ 2 से 3 लाख रुपए की डाउन पेमेंट में, बाकी सारा मैं आपको करवा के दूंगा लोन। 3 BHK की प्रॉपर्टी दूंगा इतने वाइड रोड पे, इतने प्यारे एलिवेशन वाली बिल्डिंग के अंदर, लिफ्ट के साथ, पार्किंग की फैसिलिटी के साथ, दिल्ली के अंदर।